स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हमारे पास एक टीवी आया है और इस टीवी में जो है हमारी ऑडियो की प्रॉब्लम थी। देखिए ये यहाँ पे ये आईसी लगी हुई थी जो कि यहाँ पे थी और ये आईसी ख़राब हो चुकी है। इसकी जगह हमने यहाँ पे देखिए ये ऑडियो मॉड्यूल लगाया है। अगर आपको ये आईसी नहीं मिलती है या आपके पास नहीं है तो आप इस तरह से ये मॉड्यूल लगा सकते हैं। तो देखिए इसके कनेक्शन कैसे करने हैं। ये देखिए यहाँ पे जो है 24 वोल्ट लिखा हुआ है। ये 12 वोल्ट और 24 वोल्ट दोनों से चलता है। अभी देखिए जो हमने ये प्लस वाली वायर है इसकी जो कि 12 वोल्ट के लिए हमने लगाई है। ये यहाँ पे एक रजिस्टर लगी हुई है, इस पर हमने लगाई है और ग्राउंड हमने यहाँ से दे लिया है जो कि आप ग्राउंड कहीं से भी ले सकते हैं। और जो हमारी इनपुट वाली वायर है, ये देखिए ये इनपुट वाली वायर है। ये जो है ये हमारा लेफ़्ट है और जो ब्लू वाला है ये हमारा राइट है। और ये हमने ग्राउंड यहाँ पे लगाया। जो बीच वाली वायर है ये हमने ग्राउंड दे दिया है। और लेफ़्ट दे के हमने यहाँ पे जो ये कैपेसिटर लगे हुए हैं छोटे, ये जो सबसे पहला कैपेसिटर लगा हुआ है इस पे दे दिया है राइट वाला। और लेफ़्ट वाला हमने इधर जो कैपेसिटर लगे हुए हैं छोटे वाला सबसे पहले जो लगा है इस पर दे दिया है। और स्पीकर की हमारी ये आउट हो गई। तो इस तरह से आप ये मॉड्यूल इसमें लगा सकते हैं। अगर आपको ये आईसी नहीं मिलती है तो आप इस तरह से इस एलईडी टीवी को रिपेयर कर सकते हैं।